और ये आज हम चले हैं रोड इंस्पेक्शन पे। देवीदार घेणी नया शेर के लिए जो सड़क आ रही है, अभी हम लोग पहुंचे हैं श्लांगरी माता मंदिर के पास, उससे थोड़ा सा पीछे। इस टीले के पीछे है श्लांगरी माता का मंदिर, उधर है देवीदार, और ये आ रही है सड़क। यहाँ से पाइपलाइन जाएगी शिमला के लिए। बन रहे ये है हमारे अजयवाली जी, हंसराज रघुवंशी के फैन, और ये देख रहे हैं झरने की तरफ। और बरसात ये है बेला गांव, ऊपर पाहल, और ये है गडाउग, और इस सामने दिख रहा है टपरोग। ये है अपने गोलू जी। बहुत रिस्की है। ये है घेणी वैली। और अब लगभग 1 से 2 महीनों में रोड पहुंच जाएगा घर तक। वो दिख रहा है घर हमारा सामने। और ये है साइन कंस्ट्रक्शन की प्रोजेक्ट टीम। अभी लंच टाइम है तो ये लोग लंच कर रहे हैं। और ये एक लैंडस्लाइड हुआ है गडाउग में, और इसके पीछे एक घर है, शायद झाड़ियों में दिख नहीं रहा है, बट उस घर के लिए थोड़ा खतरा बन चुका है अब ये लैंडस्लाइड। इस बरसात में बहुत नुकसान हुआ है। हिमाचल और उत्तराखंड जितने भी पहाड़ी राज्य है भारत के, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ है। ये अभी कार्य प्रगति में है। दोसान और ह्यूंडई की मशीनरीज अभी काम कर रही है यहाँ पे।
ये है अपना छीरी का नाला। पीछे वाला नाला था वो छीरी का नाला था। ये है अपना कैरटू। एक नाला यहाँ भी मिलता है। और इस पुल की मेंटेनेंस का काम अभी हुआ है। पहले ये काफ़ी रिस्की था, अब बहुत बढ़िया हो चुका है। ये है कैरटू का नाला।